एक दिन सब्जियों की दुनिया में बैंगन और आलू आपस में लड़ रहे थे कि कौन ज्यादा पसंद किया जाता है। बैंगन बोला, सब मुझे रॉयल वेजिटेबल कहते हैं। आलू हंसकर बोला, पर हर डिश में मैं ही जाता हूं। तभी रसोई से एक बच्चा आता है और दोनों को उठाकर कहता है, तुम दोनों मिल जाओ तो सबसे स्वाद बनता है। बैंगन और आलू मुस्कुराते हैं और दोस्त बन जाते हैं। दोनों मिलकर पैन में कूद जाते हैं और स्वादिष्ट सब्जी तैयार हो जाती है।